दोस्तों अगर आपके पास बोल्ट ब्रांड की ईयरबड्स हैं और आप प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं लो साउंड की या लो वॉल्यूम की, मतलब कभी आपके लेफ्ट वाले से कम साउंड आता है, कभी राइट वाले से कम आता है, या दोनों ईयरबड्स से अब कम साउंड आने लगा है कंपेयर टू जब आपने पहली बार ये ईयरबड्स लिए थे, तो आज की मैं आपको इसका पूरा सोल्यूशन देने वाला हूँ कि कैसे आप इस समस्या को खत्म कर सकते हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे लेटेस्ट वीडियोस मिलते रहे। इस समस्या को खत्म करने के लिए दो सॉल्यूशन होते हैं जो आपको मैं वन बाय वन बताता हूँ। सबसे पहले आपको करना क्या है, आप अपने ईयरबड्स को अपने फ़ोन के साथ पेयर कर लें और पेयर हो जाने के बाद आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में जाएं और वहाँ पे सर्च करें ऑडियो बैलेंस। ये आपको ऑडियो बैलेंस या मोनो ऑडियो के नाम से आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में मिल जाएगा। जैसे भी मैं यहाँ पे जाके सर्च करता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ ऑडियो, तो देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है ऑडियो बैलेंस और मोनो ऑडियो। इस पर जाएँ और इस पर चेक करें कि आपके फ़ोन में कहीं मोनो ऑडियो वाला ऑप्शन ऑन तो नहीं है, इसको ऑफ कर दें अगर है तो। और ये जो यहाँ पे ऑडियो बैलेंस देख रहे हैं जो हिला हुआ है लेफ्ट राइट में, इसको आपको बैलेंस रखना होता है। मेक श्योर रखें ये जो ऑडियो बैलेंस है बैलेंस हो। अगर ये बैलेंस नहीं होगा तो आपके लेफ्ट या राइट वाले में से साउंड जो है कम ज़्यादा आ रही होगी। तो इसको एक बार इस तरीके से करके बैलेंस करके इसको लेफ्ट राइट में फिक्स कर लें। अगर इसके करने के बाद भी अगर आपके साउंड में प्रॉब्लम आ रही है लो साउंड की, तो आपको मैं दूसरा सॉल्यूशन बताता हूँ। तो दूसरा सॉल्यूशन जो है वो बहुत नॉर्मल है और यूजली ऐसा होता क्यों है, जब आप ईयरबड्स को ओवर द टाइम अपने ईयर्स में यूज़ करते हैं तो आपके जो ईयर्स का वैक्स होता है वो यहाँ पे जमा होना शुरू हो जाता है। उसकी वजह से होता क्या है, इसके अंदर जो जाली होती है उसमें अगर वैक्स जमा हो जाएगा तो जो इसकी साउंड है वो प्रॉपर बाहर नहीं आ पाती है, तो उसकी वजह से आपको लो साउंड की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो इसके लिए आपको करना क्या होता है, आप इसकी ईयर टिप को पीछे की तरफ करें इस तरीके से और इसको हल्का सा पीछे की तरफ पुश करेंगे तो जो ईयर टिप बाहर निकल आएगी। अब आपको करना क्या होता है, आपके घर में अगर ईयर्स को क्लीन करने वाली इस तरीके की स्टिक है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर ये नहीं है तो आप कॉटन का यूज़ भी कर सकते हैं और हल्का सा हैंड सैनिटाइजर में डिप करके या हल्का सा पानी में गीला करके इसके जाली वाली एरिया को अच्छे से क्लीन करें। होता क्या है, इसके जाली में जब वैक्स जमा हो जाएगा तो आपकी जाली क्लीन ना होने की वजह से साउंड कम आएगा। तो इसको अच्छे से क्लीन कर लें और ज़रा भी ज़्यादा अंदर की तरफ पुश ना करें, हो सकता है जाली टूट के अंदर ना चले जाए और या वैक्स अंदर ना चले जाए। तो इसको अच्छे से धीरे धीरे क्लीन करें। वैसे ही सेम स्टेप आप दूसरे ईयरबड में भी करें। उसके बाद आप इसकी ईयर टिप लें और फिर से सेम इसी तरीके से अंदर की साइड को पुश करें। देखिए हो गया और उसको बैक कर दें। अब इस स्टेप को फॉलो करेंगे, चेक करें कि आपके ईयरबड्स में ये प्रॉब्लम खत्म हुई या नहीं हुई। अगर ये प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके हमें ज़रूर बताएं, हम आपको जरूर रिप्लाई करेंगे। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।